ओधो मोहि ब्रज बिसरत नाही, ओधो मोहि ब्रज बिसरत नाही। वृंदावन गोकुल वन उपवन सघन कुंज की छाही, ओधो मोहि ब्रज बिसरत नाही। प्रात समय माता जसुमतुअरु नंद देखी सुख पावत, माखन रोटी दह्यो सजायो अति हित साथ खवावत, ओधो मोहि ब्रज बिसरत नाही। नमस्कार मित्रों, मैं संतोष चतुर्वेदी, रंगटा जनपद संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश। इस वीडियो में मैं सूरदास का पद जो ओधो प्रसंग से है, जो भ्रमर गीत के नाम से जाना जाता है, इस प्रसंग को लेकर के आया हूं। इसमें भगवान श्री कृष्ण ओधो से कहते हैं, भगवान श्री कृष्ण मथुरा आ चुके हैं, उनसे कहते हैं कि हे ओधो भैया, मोहि ब्रज बिसरत नाही। बिसरना मतलब भूलना। हे ओधो भैया, मोहि ब्रज बिसरत भूलता नहीं। हे ओधो भैया, मुझसे कभी ब्रज जो है वह भूलता नहीं है। क्या क्या नहीं भूलता है? वृंदावन, गोकुल, वहां के वन, जंगल और उपवन माने बगीचे, और सघन माने घनी कुंज, वृक्ष की छाही मतलब छाया। यानी वृंदावन, गोकुल, वहां के वन, बगीचे, जंगल और घने वृक्षों की छाया ये हमसे कभी भूलती नहीं है। और क्या नहीं भूलता है? प्रात समय माता यशोमत, यानी सुबह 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 के समय मैया यशोदा और नंद बाबा को देख करके जो सुख पावत, जो हमें सुख मिलता था, वह सुख कभी हमें भूलता नहीं है। यानी अपने माँ बाप को देखने के बाद जो हमें सुबह सुबह जो सुख मिलता था, वह कभी हमें भूलता नहीं है। हमारी मैया क्या करती थी? माखन रोटी दह्यो सजायो। हमारी माँ यशोदा मैया माखन रोटी और दही को सजा करके थाली में और अति हित और हमारा अत्यंत हित सोचते हुए हित के साथ खवाओ माने खिलाती थी। मतलब हमारे हित को देखते हुए मुझे जबरदस्ती खिलाती थी। और गोपी ग्वाल बाल संग खेलत, यानी गोपी ग्वाल बालों के संग खेलते खेलते सब दिन हंसते हुए सिरात माने बीत जाता था। यानी गोपी ग्वाल बाल के संग खेलते खेलते सारा दिन हंसते हंसते बीत जाता था। और सूरदास धन धन ब्रजवासी, कहते हैं सूरदास जी कहते हैं कि धन्य है वो ब्रजवासी, ब्रज के रहने वाले, जिनको हित, जिनका हित स्वयं यदुकुल शिरोमणि भगवान श्री कृष्ण कर रहे हैं। सूरदास जी क्या करते हैं? सूरदास धनी धन ब्रजवासी, सूरदास धनी धन ब्रजवासी, जिन सो हित जदुतात, ओधो मोहि ब्रज बिसरत नाही। सूरदास जी कहते हैं कि धन्य है वह ब्रज के लोग, ब्रजवासी माने ब्रज के लोग, जिनसो हित यानी जिनका हित स्वयं यदुकुल शिरोमणि भगवान श्री कृष्ण कर रहे हैं। धन्यवाद।